इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन जिसमें ट्रेन्स और बर्ड्स यूज हो रहे होंगे, बर्ड होंगे। ठीक है, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का कंसेप्ट है। किस तरीके से क्वेश्चन होते हैं देखिए। लेट्स से मैं कहता हूँ ये एक रेलवे ट्रैक है, एक ही रेलवे ट्रैक है। इस पे क्या हो रहा है, बाय चांस या बाय मिस्टेक आप समझ लीजिए कि दो ट्रेन हैं। ठीक है, एक ट्रेन इधर से आ रही है, ये ट्रेन का फ्रंट एंड और ये ट्रेन का रियर एंड। एक ट्रेन इधर से आ रही है, ठीक है, ये ट्रेन का फ्रंट एंड मान लीजिए और ये ट्रेन का रियर एंड, पीछे वाला एंड। अब ये ट्रेन भी इधर आती है, ये ट्रेन भी इधर आती है, डेफिनेटली ये दोनों ट्रेन कोलाइड कर जाएंगी, एक ही ट्रैक के ऊपर है। तो अब क्या है कि लेट्स से हमें बोला यहाँ पर एक बर्ड है, ऊपर ट्रेन के ऊपर एक बर्ड बैठा है। ये दोनों ट्रेन जब इकट्ठी चलती है ना, इधर एक दूसरे की तरफ मूव करना शुरू करती हैं, उसी टाइम पर ये बर्ड भी उड़ जाता है। ये बर्ड इस तरफ जाता है और मान लो एक टनल के अंदर है सारा कुछ, ये सारा क्या है, टनल के अंदर है। तो अब क्या है कि बर्ड जो है वो ट्रेन से तेज है। लेट्स से ट्रेन की स्पीड है 50 मीटर पर सेकेंड। इस ट्रेन की स्पीड है जो इधर से आ रही है, मान लो इस ट्रेन की स्पीड है 25 मीटर पर सेकेंड। हमें दिया हुआ है कि जैसे ये ट्रेन स्टार्ट हुई, ये बर्ड भी चल पड़ा साथ से। इस बर्ड की स्पीड है मान लो 75 मीटर पर सेकेंड। तो क्या होगा, ये बर्ड ट्रेन से आगे निकल जाएगा क्योंकि बर्ड की स्पीड ज्यादा है ट्रेन से। तो बर्ड आगे जाएगा, तो यहां से ये ट्रेन आ रही होगी, ये इस ट्रेन से मिलेगा, एकदम से इमीडिएटली डायरेक्शन चेंज कर लेगा, फिर यहाँ आएगा ऐसे, तो ये ट्रेन आ रही होगी, इससे मिलेगा, टकराएगा, वापस डायरेक्शन चेंज करेगा। तो ऐसे धीरे धीरे बीच में आके ये क्या होगा, बर्ड बीच में क्रश हो जाएगा। अब लेट्स से मुझे बोला हुआ है ये डिस्टेंस है 5 किलोमीटर। ठीक है, मान लो बर्ड बहुत तेज, सबकी स्पीड तेज तेज है, सपोज 50 है, ये 25 है, ये 75 मीटर पर सेकेंड। थोड़ी अनरियलिस्टिक फिगर्स है बट कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मुझे बताना है बिफोर गेटिंग क्रश्ड, दोनों ट्रेनों के बीच में आके क्रश होने से पहले हाउ मच डिड द बर्ड ट्रेवल। ठीक है, मैं इस क्वेश्चन का एक बहुत बढ़िया सॉल्यूशन दूंगा आपको, पर पहले एक बार थोड़ा बेसिक समझा दूंगा। ठीक है, आप एक बार खुद सोचिए क्वेश्चन कैसे होगा। चाहो तो वीडियो पॉज करके भी ट्राई कर सकते हो। देखिए सॉल्यूशन क्या है इसका। ये ट्रेन इधर से चली, ये ट्रेन इधर से चली, बर्ड इधर आया, ऐसे बीच में आके क्रश हो गया। हमें मेन क्या बात पे ध्यान देना है, मेन इस बात पे ध्यान देना है कि बर्ड कितनी देर के लिए उड़ेगा। बर्ड उतनी देर के लिए उड़ेगा जितनी देर के लिए दोनों ट्रेनें मिलती हैं। जितनी देर तक ये दोनों ट्रेनें ट्रेवल करेंगी उतनी ही देर तक बर्ड उड़ेगा। तो अगर मुझे बर्ड का टाइम पता चल जाए तो मैं बर्ड का डिस्टेंस बता दूंगा। कैसे बता दूंगा, मेरे पास बर्ड की स्पीड तो है ही, बर्ड की स्पीड तो मेरे पास है ही। तो अगर मुझे ये पता चल जाए कि बर्ड कितनी देर के लिए उड़ा तो मैं बर्ड का डिस्टेंस बता दूंगा। अब बर्ड कितनी देर के लिए उड़ेगा, बर्ड उतनी देर के लिए उड़ेगा जितनी देर तक ये दोनों ट्रेनें चलती हैं। जब ये दोनों ट्रेनें टकरा जाएंगी तो बर्ड भी रुक जाएगा, बर्ड भी मर जाएगा, तो वो चलना रुक जाएगा। ठीक है, तो अब क्या है देखो, मान लीजिए कितने पहले तो टाइम फॉर टू ट्रेन्स टू मीट। टाइम फॉर टू ट्रेन्स टू मीट, देखो टोटल डिस्टेंस कितना है। टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना है 5 किलोमीटर यानी 5000 मीटर। स्पीड कितनी है, इसकी स्पीड है 50, इसकी स्पीड है 25। तो स्पीड की जगह लिखूं रिलेटिव स्पीड। दोनों बॉडीज एक दूसरे को अप्रोच कर रही हैं, अगर एक दूसरे को अप्रोच कर रही हैं तो स्पीड ऐड होगी। तो स्पीड कितनी हो गई, 50 प्लस 25। ठीक है, तो ये कितना आ गया 5000 अपॉन 75। इसको मैंने 25 से काटा, ये कितना नीचे आ गया 3, ऊपर कितना आ जाएगा 200। तो बर्ड इतनी देर के लिए उड़ेगा, दोनों ट्रेनें इतनी देर बाद मिलेंगी तो बर्ड भी इतनी देर बाद उड़ेगा, इतनी देर तक उड़ेगा। देखो टाइम फॉर बर्ड टू फ्लाई, बर्ड कितनी देर के लिए उड़ा, टाइम फॉर विद द बर्ड फ्लाई
ठीक है, ये कितना है 200/3 सेकेंड। उसकी स्पीड कितनी थी 75 मीटर पर सेकेंड। तो डिस्टेंस कितना आ जाएगा बर्ड का, डिस्टेंस आ जाएगा स्पीड इंटू टाइम, डिस्टेंस फॉर बर्ड या डिस्टेंस ऑफ बर्ड, स्पीड इंटू टाइम। व्हाट इज स्पीड 75, टाइम इज 200/3। ये करेगा 25 आएगा, तो आंसर आ जाएगा 25 इंटू 200, क्या आ जाएगा 5000। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। ठीक है, बेसिक सी चीज थी, मैंने आपको बेसिक फंडे से बेसिक मेथड से बता दिया। अब मैं आपको इसका डायरेक्ट शॉर्टकट बताऊंगा। देखो, इसका डायरेक्ट शॉर्टकट ये है, ये तो मुझे पता चल गया क्या, कि जितनी देर के लिए दोनों ट्रेनें चलेंगी उतनी ही देर के लिए बर्ड उड़ेगा। तो जब सबका टाइम सेम है, मतलब ट्रेन का टाइम भी सेम है और बर्ड का टाइम भी सेम है, तो मैं सीधा स्पीड के रेशियो में बात करता हूँ। देखो, ये दोनों ट्रेनें मिलकर चल रही हैं, ये दोनों ट्रेनें मिलकर कितनी चल रही हैं, किस स्पीड पे चल रही हैं, 50 और 25 75, ये 2 ट्रेन। ठीक है, बर्ड की अकेले की स्पीड क्या है, बर्ड की अकेले की स्पीड 75 है। ये दोनों ट्रेनें जितनी देर के लिए मिलकर चल रही हैं उतनी ही देर के लिए बर्ड भी चल रहा है। ये दोनों ट्रेनों की जो कंबाइंड स्पीड है उतनी ही स्पीड बर्ड की भी है। जो इन दोनों की स्पीड है वही स्पीड बर्ड की है, तो जितना ये दोनों मिलके चलेंगी उतना ही बर्ड चलेगा अकेला। क्लियर है? तो आंसर क्या हो जाएगा, ये दोनों मिलके 5 किलोमीटर चलेंगी तो बर्ड भी 5 किलोमीटर चलेगा। तो आंसर मैं डायरेक्टली बोल सकता हूँ, डायरेक्ट आंसर 5 किलोमीटर। ठीक है, आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। मैं अभी फिगर चेंज करता हूँ, फिर और दोबारा ये शॉर्टकट अप्लाई करेंगे। अब क्या यही सेम क्वेश्चन है, इस ट्रेन की स्पीड 5, इस ट्रेन की स्पीड 2.5, इस ट्रेन की स्पीड 5, इस ट्रेन की स्पीड 2.5। हमें बताना है कि बर्ड कितना उड़ेगा। ठीक है, तो बर्ड कितना उड़ेगा, देखो इन दोनों की कंबाइंड स्पीड कितनी है 7.5। ये दोनों मिलकर कितना काम करेंगे, मान लो 8 किलोमीटर का डिस्टेंस, ये दोनों मिलकर 8 किलोमीटर चलेंगे। ठीक है, ट्रेन। बर्ड की अकेले की स्पीड कितनी है 15। बर्ड की अकेले की स्पीड इन दोनों के सम की डबल है। अगर बर्ड की अकेले की स्पीड इन दोनों के सम की डबल है तो क्या करेगा, बर्ड इनका डबल चलेगा। ये 8 चलेंगी, दोनों ट्रेनें कितना चलेंगी, ये 2 ट्रेन कितना चलेंगी 8, तो बर्ड कितना चलेगा इनका डबल 16। आई होप क्लियर है। बर्ड की अकेले की स्पीड इन दोनों की स्पीड की डबल है, तो बर्ड क्या करेगा, इन दोनों के काम से डबल काम करेगा, यानी बर्ड कितना चलेगा 16 किलोमीटर। आई होप ये क्लियर होगा आप लोगों को। ठीक है, ये 8 चलेगा, ये बर्ड 16 चलेगा। ठीक है, अच्छा इसी में एक चीज और कर लेते हैं, क्या मैं कहता हूं सबका रेशियो ले लेते हैं। मान लो ये है ट्रेन 1, ये है ट्रेन 2 और ये है बर्ड। ठीक है, ट्रेन 1, ट्रेन 2 और ये बर्ड। ठीक है, क्या करते हैं, एक छोटा सा काम करते हैं, फ्रैक्शंस ना आए इसलिए मैं थोड़ा सा बस आपको 2 मिनट के लिए फिगर्स बताता हूँ। लेट्स मेक इट 9 किलोमीटर। अगर ये 9 चलेंगे तो बर्ड कितना चलेगा 18 चलेगा। ठीक है, अब देखो क्या है, इन दोनों की स्पीड का रेशियो क्या है, इसकी और इसकी स्पीड का रेशियो, ट्रेन 1 और ट्रेन की स्पीड का रेशियो, इनका रेशियो है 2:1। ये टोटल डिस्टेंस कितना है 9, तो 9 किलोमीटर में से ट्रेन 1 चलेगी 6, ट्रेन 2 चलेगी इसका आधा 3, इनका सम 9 आ गया। इसका आधा क्यों चलेगी, इसकी स्पीड डबल है इस वाली ट्रेन से, तो इसका डिस्टेंस डबल होगा इस वाली ट्रेन से। इसका 3, इसका 6, दोनों का सम 9। अगला बर्ड कितना चलेगा, बर्ड हमने देख लिया 18 चलेगा। तो इस तरीके से हम ये कर लेंगे, टेबल भर लेंगे। क्लियर है, सब कुछ इमीडिएटली आ जाएगा। मान लीजिए मैं सेम क्वेश्चन दे दिया क्या, कि इस ट्रेन की स्पीड 15 मीटर पर सेकेंड, इस ट्रेन की स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड।
इस बर्ड की स्पीड 20 मीटर पर सेकेंड। ये दोनों स्टार्ट करेंगे, बर्ड आगे निकल जाएगा। जब बर्ड आगे निकल जाएगा तो क्या होगा, आगे जाके इससे मिलेगा, टकराएगा, वापस आएगा। पूरे ट्रैक की लेंथ है 5 किलोमीटर। अब हमें क्या बताना है, बिफोर गेटिंग क्रश्ड हाउ मच डिड द बर्ड ट्रेवल। ठीक है, फिर हम T1 और T2 बता देंगे दोनों ट्रेनें कितना चली हैं। तो क्या करा, देखो ये पहले तो इनका रेशियो देखो 15 और 10, मतलब 3:2 का रेशियो इनका। तो जब ये डिस्टेंस कवर करेंगी, ट्रैवल करेंगी, तो ये 3:2 में ट्रैवल करेंगी। मतलब ये पहली ट्रेन कितना चलेगी, पहली ट्रेन चलेगी 3 किलोमीटर। ये टोटल 5 है ना, ये दोनों मिलके 5 चलेंगी। तो 5 में से इसकी स्पीड ज्यादा है, किस रेशियो में, 3:2। तो ये चलेगी 3 किलोमीटर, ये चलेगी 2 किलोमीटर। अच्छा, अब बर्ड की स्पीड क्या है, देखो इन दोनों की स्पीड मिलके कितनी है, इन दोनों की कंबाइंड स्पीड है 25, बर्ड की कितनी है 20। तो या आप ऐसे भी कह सकते हो, देखो इसकी स्पीड 3 है, इसकी स्पीड 4 है, ये 20:15 है ना, 4:3। तो अगर ये 3 किलोमीटर चलेगा तो ये 4 किलोमीटर चलेगा। तो बिफोर गेटिंग क्रस्ट द बर्ड ट्रेवल या बर्ड फ्लू 4 किलोमीटर। आई होप आपको क्लियर होगा ये। ठीक है, एक और क्वेश्चन करते हैं, इसकी फिगर बदल के। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सारी फिगर चेंज कर दी है, साथ में एक की जगह 2 बर्ड हो गए हैं। अब पहले यहां से एक बर्ड आ रहा था, अब यहां से भी एक बर्ड आ रहा है। ये दोनों बर्ड टकराएंगे, वापस पीछे मुड़ेंगे, ट्रेन से टकराएंगे, फिर वापस मुड़ेंगे, फिर टकराएंगे ट्रेन, फिर फाइनली बीच में आके क्रश हो जाएंगे। अब ये क्वेश्चन है, अब हमें क्या बताना है, हर बर्ड कितना चला और हर ट्रेन ने कितना ट्रेवल करा। हाउ मच डिड ईच बर्ड ट्रेवल एंड ईच ट्रेन ट्रेवल्ड। ठीक है, सबने कितना कितना चला। तो सीधा सा फंडा क्या है, देखो 7 किलोमीटर है, ये 2 ट्रेनें हैं, 15 और 10 की स्पीड है इनकी। तो अगर इनकी 15 और 10 की स्पीड है तो ये किस रेशियो में चलेंगे, देखो 15 और 10 यानी 15:10 यानी 3:2। तो मैं क्या करूंगा, ये 7 किलोमीटर, 7 किलोमीटर का मतलब क्या है, 7 किलोमीटर का मतलब है 7,000 मीटर। तो मैं इसके 3:2 में 7,000 किलोमीटर के पार्ट्स कर लूंगा। मतलब टोटल 5 पार्ट कर रहे हैं तो 1400 का ईच पार्ट हो गया। तो ये किस रेशियो में चलेंगे, मैं बोल सकता हूँ 4200 और 2800 मीटर। तो दोनों ट्रेनें किस रेशियो में चलेंगी, सबसे पहली ट्रेन चलेगी 4200 मीटर, दूसरी ट्रेन चलेगी 2800 मीटर। अब दोनों बर्ड्स का बताना है, देखो ये जो बर्ड 1 है इसकी स्पीड इस ट्रेन की डबल है, ट्रेन 2 की डबल है। तो बर्ड 1 का डिस्टेंस भी ट्रेन 1 के डिस्टेंस के बराबर होगा, ट्रेन 2 के डिस्टेंस के बराबर होगा। डिस्टेंस ऑफ बर्ड, दिस बर्ड इज इक्वल टू डबल द डिस्टेंस ऑफ दिस ट्रेन। दोबारा बोल रहा हूँ, डिस्टेंस ऑफ दिस बर्ड विल बी डबल द डिस्टेंस ऑफ दिस ट्रेन। क्यों, इससे डबल है इसकी स्पीड। तो ट्रेन 2 का डिस्टेंस है 2800, तो बर्ड 1 का डिस्टेंस आ जाएगा इसका डबल 56। ठीक है, फिर इन दोनों की सेम स्पीड है, देखो इस ट्रेन और बर्ड की सेम स्पीड है तो इनके डिस्टेंस भी सेम होंगे। तो ये 4200 तो ये भी 4200। क्लियर है, मैंने क्या करा, यहां पर करा इसका डबल और यहां पर क्या करा, सेम। क्लियर है ना ये। ठीक है ना, तो इस तरीके से हमारे सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं।